أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الإمام البخاري رحمه الله باب المشورة الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ مسلسل آداب سے متعلق احادیث اور مسائل سنتے آ رہے ہیں آج کا جو عنوان ہے اس عنوان کا گزشتہ عنوان جو گزشتہ ہفتے ہم نے سنا اس سے اس کا تعلق ہے ہم نے گزشتہ درس میں سنا کہ المستشار مؤتمن کسی آدمی سے مشورہ کیا جاتا ہے تو وہ مشورہ اس کے پاس امانت ہوتا ہے آج اسی عنوان کو ایک نئے باب کے تحت امام بخاری نے ذکر کیا ہے باب المشورہ باب مشورے کے بیان میں یعنی مشورہ کرنا یہ شریعت کا حکم ہے شریعت کا سکھایا ہوا ادب ہے اور مشورہ کرنے کے فائدے کیا ہیں مشورہ کس کو کہتے ہیں مشورہ اس لیے ہوتا ہے کہ آدمی کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو محض اپنی رائے اپنی صوابدید پر اعتماد کر کے آگے بڑھنے سے پہلے دوسرے کچھ لوگوں سے اس مسئلے پہ تبادلہ خیال کر لے وہ اس کے سامنے مسئلہ رکھے چاہے اپنی رائے رکھے یا اپنی رائے رکھے بغیر سامنے والے سے رائے لے دونوں طریقے ہو سکتے ہیں مثال کے طور پر میں فلاں کام کرنا چاہتا ہوں جیسے آپ مان لیجئے آپ کسی کے گھر رشتہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی فلاں کے گھر رشتہ میں کرنا چاہتا ہوں میری رائے یہ ہے کہ مجھے پسند ہے یا آپ کہتے ہیں نہیں مجھے اتنا پسند نہیں لیکن لوگ بار بار توجہ دے رہے ہیں آپ اپنی رائے دے کر بھی ان سے رائے لے سکتے ہیں اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنی رائے نہیں دیتے ہیں آپ صرف یہ کہتے ہیں فلاں کے گھر میں یہ پیغام بھیجنا چاہتا ہوں آپ کا کیا خیال ہے آپ کیا مجھے مشورہ دیں گے تو مشورہ ہوتا ہے کہ ایک اکیلے آدمی کی رائے پر فیصلہ کرنے کے بجائے ایک سے زائد لوگوں کی رائے لے لیں تاکہ مسئلے میں اگر کوئی بہتر مسئلہ ہو تو سامنے آ سکے یہ جو مشورہ ہے اس مشورے کے فائدے بہت زیادہ ہیں مشورے کے فائدے بہت زیادہ اس میں ایک فائدہ حدیث میں خود امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک اثر نقل کیا ہے تابعی کا حضرت حسن بصری کا اثر انہوں نے نقل کیا ہے کہ مشورے کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ جب لوگ مشورہ کرتے ہیں تو مشورے کے نتیجے میں جو سب سے بہتر رائے ہوتی ہے وہ نکل کے باہر آتی ہے میں ذمہ دار ہوں میں امیر ہوں میں جو بھی ہوں ہو سکتا ہے ہمیشہ میری رائے صحیح ہو ضروری نہیں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ 90% بھی میں صحیح ہوں تو 10 مرتبہ کسی اور کی رائے میری رائے سے بہتر ہو سکتی ہے تو مشورہ کرنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کام کے کرنے کی سب سے اچھی جو راہ ہوتی ہے سب سے اچھا جو طریقہ ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے نمایاں کھل کر آتا ہے دوسرا ایک فائدہ بعض اہل علم نے نقل کیا ہے مشورہ کرنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ مشورے سے کام کرتے ہیں نا تو لوگوں کے اندر اعتماد بڑھتا ہے آپ لوگوں کو اپنے اعتماد میں لیتے ہیں جو ذمہ دار اپنے ساتھیوں سے یا اپنے ماتحتوں سے مشورہ کرتا ہے اس کے ساتھی اس ذمہ دار پہ بھروسہ اور اعتماد کرتے ہیں اور وہ ذمہ دار جو اپنوں سے یا اپنے ساتھیوں سے یا اپنے ماتحتوں سے مشورہ نہیں کرتا وہ اپنے لوگوں کے اندر اعتبار کھو دیتا ہے اعتماد کھو دیتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ آپ ان سے مشورہ کیجئے اب آپ سوچیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق آسمان والے سے جڑا ہوا ہے اللہ ان کو مشورہ کرنے کا حکم دے رہا ہے حالانکہ ان کو ضرورت نہیں اگر کوئی غلطی ہو کچھ ہو تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی رہنمائی کر دے لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ اپنے ساتھیوں سے مشورہ کریں
तो जब आसमान से रिश्ता रहते हुए अल्लाह के नबी को मशवरे का हुक्म है, तो जमीन वालों को रिश्ते मशवरे की किस कदर ज्यादा जरूरत हो सकती है, आप अंदाजा लगाएं। अल्लाह के नबी मशवरा किया करते थे, आपने जंगे बदर के कैदियों को रिहा करने ना करने के सिलसिले में आपने मशवरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कोई भी मसला आता अहले बदर को इकट्ठा कर लिया करते थे। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास जो कुरान के कारी होते थे ना, उलमा जो होते थे कुरान के अच्छे कारी, वो उनकी मजलिस शूरा के मेंबर थे। ये जो है हजरत उमर इब्ने खत्ताब, आप देखेंगे हर दौर में ये हुआ है कि जो लोग अच्छे हुक्मरान हुए हैं वो लोग हमेशा कौम के अच्छे लोगों से मशवरा लेकर काम किया करते थे। तो मशवरे का फायदा सबसे बड़ा है कि आपका एक एतमाद जो है बाकी रहता। और एक तीसरा फायदा क्या होता है मालूम आपको, कामयाबी हो कि नाकामी हो, हर दो सूरत में सब हिस्सेदार माने जाते हैं। एक इकदाम, एक स्टेप लिया गया, एक इकदाम किया गया, कामयाब भी हो सकता है नाकाम भी हो सकता है। कामयाबी होती है तो सबको खुशी होती है और सब मिलकर और बड़े काम करने की तरफ जाते हैं, और नाकामी होती है तो कोई एक आदमी अपने सर पे जिम्मेदारी नहीं ढोता, सबके सर पे आती कि भाई सबसे मशवरा करके ही किया गया था, अब अगर नाकाम हो गए हैं तो सब बराबर, कलेक्टिव जिम्मेदारी इसको कहते हैं। ये जो है इस्लामी शरीयत के नजर में मशवरे के फायदे बहुत सारे हैं, बतौर नमूना मिसाल के मैंने चंद आपके सामने गिनाए। अलबत्ता मशवरे के सिलसिले में कुछ बातें मैं और भी जो इन हदीसों के अंदर नहीं आई है लेकिन बात आई है तो मैं जिक्र कर दूं। दो तीन बातों को हमें जो है मशवरे में याद रखना चाहिए। सबसे पहला, मशवरा किससे करना चाहिए, मशवरा किससे करना चाहिए। मशवरा के सिलसिले में यह बात याद रखें, मशवरा जिससे आप करेंगे उसके अंदर दो चीजें होनी चाहिए। जिस मसले में मशवरा कर रहे हैं उस मसले की जानकारी उसके पास होना चाहिए, उससे वाकिफियत हो, जिस मैटर में आप उसे डिस्कशन कर रहे हैं वो उसका माहिर हो, उस मैदान को जानता हो। और दूसरी चीज ये कि वो आपका खैरखा होना चाहिए, ये दो चीजें उसके अंदर होनी चाहिए। अगर वो आपका खैरखा नहीं होगा, आपका भला चाहने वाला नहीं होगा, वो अपने फील्ड का एक्सपर्ट भी होगा, वो आपको बेहतर मशवरा नहीं देगा, और कई बार आपकी खैरखाही से ज्यादा अपनी खैरखाही का लिहाज रखकर ही मशवरा देगा। कई बार ऐसे होगा कि अगर कोई पुरानी दुश्मनी वो निकाल लेगा, कई बार ऐसे कि नहीं मुझे कुछ चीजों का लिहाज रखकर आदमी आपके साथ खैरखा नहीं होगा तो सही मशवरा नहीं देगा। और कई मर्तबा ऐसा होता है कि आपका खैरखा, आपका भला चाहने वाला, लेकिन जिस मसले में आप मशवरा कर रहे हैं उसे उसकी शुद्धबुद्ध नहीं, वो जानता नहीं, उस मैदान के एक्सपर्ट नहीं, तो क्या मशवरा देगा आपको। वो आपका खैरखा है, भला चाहने वाला है, लेकिन आप जिस मसले में उससे मशवरा कर रहे हैं उसमें वो आदमी आपको क्या रहनुमाई देगा। इसीलिए अलैल में लिखा है कि आप जब किसी मसले में मशवरा करना चाहते हैं तो इन दो मसलों का लिहाज रखना चाहिए, ये दो चीजों का खास तौर पे लिहाज रखना चाहिए। और एक तीसरी बात है, खास तौर पर एक मसला याद रखें, हमारी और आपकी जिंदगी जो है दीन से जुड़ी हुई है। अगर दीनी एतबार से जिनसे आप मशवरा कर रहे हैं वो एक्सपर्ट हैं, खैरखा भी हैं, लेकिन दीनी एतबार से बहुत ज्यादा जानकार नहीं है, उनके मशवरे के बाद एक मर्तबा किसी आलिम से क्रॉस चेक कर लें कि ये जो मशवरा है शरीय एतबार से सही है क्या, ऐसा किया जा सकता है क्या। इसलिए कि आप देखिए हजरत अबू बकर उमर वगैरह मशवरे में किसको रखा करते थे, उलमा को रखा करते थे, वक्त के उलमा को जो कुरान के कारी थे उनको रखा करते थे। तो आप मशवरा कीजिए जिनके ऊपर आप, एक तो मैंने बताया ना कि जिस मसले में मशवरा कर रहे हैं वो उसके माहिर हो, और दूसरा ये कि आपका भला चाहने वाले हो। लेकिन एक तीसरी बात ये भी है कि आप एक मुसलमान की हैसियत से जो भी इकदाम करें वो शरीयत के दायरे में होना चाहिए। जिनसे मशवरा कर रहे हैं वो इल्म वाले, अल्हम्दुलिल्लाह काफी, और अगर इल्म वाले नहीं है तो फिर इसका ख्याल रखें। एक चौथी बात, बुनियादी तौर पे ये दो ही बातें लेकिन एक चौथी बात, खैरखाही के साथ एक चीज और है, वो खैरखाही में दाखिल है, मैं उसे नुमाया करके बता रहा हूं बस। चौथी का मतलब चौथी नहीं है, खैरखाही का हिस्सा है। वो क्या है, आदमी वो हो जो राज रखना जानता हो, आपका भला चाहता है लेकिन ऐसा है कि आपकी भलाई भी करता है और आपकी न्यूज लीक भी करता है, जितने आपने मशवरे किए पूरे मार्केट में आ जाते हैं, यह खैरखाही नहीं है आदमी की। आपसे मशवरा कर रहे हैं, भला चाह, आपका बुरा नहीं चाहता, लेकिन आदमी के पेट में बात रुकती नहीं, कुछ लोगों की तबीयत ऐसी होती है, बुरी नीयत से नहीं,
उनकी नीयत खराब नहीं, आपको नुकसान पहुंचाना नहीं चाहते, लेकिन उनके पेट में बात रुकती नहीं। हर आदमी दूसरे को बोलता है किसी को मत बोलो, वो आगे बोलता है वो किसी को मत बोलो। हमारे पास एक बात कही जाती, एक कान से दो कान, दो कान से दुकान। तो ये बात याद रखें, खैरखाह का मतलब ये कि जो आदमी इन तमाम खूबियों के साथ आपकी खैरखाही कर सकता हो, इसका ख्याल रखना चाहिए। मशवरे के सिलसिले में एक बात और बताता हूं, हमारे समाज में मशवरे के बारे में बड़ी गलतफहमी है। वो बड़ी गलतफहमी क्या है, लोग मशवरे का मतलब ये समझते हैं कि हर मसले में सारे लोगों को शामिल करना जरूरी है और सारे लोगों के बाद मेजॉरिटी जो मशवरा देगी वो मशवरा सही होगा। नहीं, जरूरी नहीं। मशवरा सही या गलत जो है अपनी वजूहात की वजह से होता है। एक आदमी एक मशवरा दे रहा है और उसकी वजह बता रहा है जो माकूल है, शरीय तौर पे सही है, दुनिया के तजर्बे के एतबार से सही है। तो कई मरतबा ऐसा होता है कि मेजॉरिटी जो है एक सही मशवरा नहीं दे पाती, कोई एक दो आदमी मजलिस के बोलते हैं, ऐसा मशवरा रहता है जो बिल्कुल सही होता है। अब यहां मसला क्या हो जाता है, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं भाई मशवरे में रखकर बात की गई लेकिन मशवरे के मुताबिक फैसला नहीं हुआ। याद रखिए एक बात, मशवरा सिर्फ मशवरा होता है, मशवरा फैसला नहीं होता। हां, अगर आपके पास पॉलिसी है फैसला करने के लिए, पॉलिसी यह है कि मेजॉरिटी देखकर फैसला किया जाए, वो अलग मसला है आपका, आपकी पॉलिसी अलग है, लेकिन इसको मशवरा नहीं कहते। मेजॉरिटी माइनॉरिटी के हिसाब पे जो काम होता है उसे मशवरा नहीं कहते। मशवरा इसको कहते हैं कि आदमी एक राय दे किसी मसले में और उस राय के पीछे जो वजूहात हैं माकूल वजूहात बनाए। इसीलिए यहां याद रखें आप, कई मरतबा ऐसा होता है मशवरा करने के बावजूद हाकिम वक्त को अगर इत्मीनान ना हो और उसके पास जो बुनियाद है वो दलील सही हो तो फिर उसे इख्तियार है कि मशवरा कबूल ना करके भी वो फैसला करे। शर्त यह कि वो फैसला सही होना चाहिए। कैसे, जैसे हजरत अबू बकर ने जो लोग जकात देने से इनकार किए ना, उनसे जिहाद करने का इरादा किया, हजरत उमर से मशवरा किया तो हजरत उमर ने कहा आप ऐसे लोगों से कैसे लड़ सकते हैं जो ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे हैं। हजरत उमर ने के मशवरे के बावजूद हजरत अबू बकर ने क्या कहा मालूम, कहा नहीं, जो आदमी नमाज और जकात में फर्क करेगा अल्लाह की कसम उससे लड़ूंगा, इसलिए कि अल्लाह के नबी ने कहा है कि मैं उस वक्त मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से लड़ूं यहां तक कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहें और नमाज कायम करें। तो मसला यह है कि अगर आदमी मशवरा दे रहा है तो जरूरी नहीं कि आपका मशवरा कबूल किया जाए, लेकिन यह जरूरी है कि मशवरे के बाद जो फैसला होता है ना उस फैसले की माकूलियत होनी चाहिए, वो फैसला एक सही फैसला होना चाहिए। यह मेजॉरिटी माइनॉरिटी देख के जो करते हैं इसको मशवरा नहीं कहते, ये डेमोक्रेसी है ये। हां, आप किसी ग्रुप में, किसी ट्रस्ट में, किसी भी एक जमात में आप अगर पॉलिसी बनाए हैं कि आप मेजॉरिटी माइनॉरिटी की बुनियाद पे फैसला करते हैं तो आप ये कहिए मशवरे के बाद मेजॉरिटी की बुनियाद पे फैसला हुआ, मशवरे के सही और गलत होने की बुनियाद पर फैसला नहीं हुआ। यह मसला आपको याद रखना चाहिए। बहरहाल मशवरे के सिलसिले में बहुत सारी बातें हैं। एक हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आई है जो मशवरे की अहमियत को बताती है, लेकिन यह रिवायत ज़ईफ है। ज़ईफ क्या, बल्कि शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे मौज़ू तक लिखा है, तबरानी की रिवायत है जिसके अल्फाज ये हैं कि मा खाब मन इस्तखार वमा नदीम मन इस्तशार। जो आदमी इस्तखारा करता है वो कभी नाकाम नहीं होता और जो आदमी मशवरा करता है वो कभी शर्मिंदा नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह हदीस साबित नहीं, इसलिए अल्लाह के नबी की हदीस के तौर पे इसे नहीं बयान करना चाहिए, लेकिन एक तजर्बे की रोशनी में यह बात मुजर्रब है कि जो आदमी मशवरा करता है वो अक्सर शर्मिंदगी से बच जाता है। वरना कितनी मरतबा हम खुद आपस में कहते हैं यही बात मैंने पहले सुन ली होती तो मैं ऐसा नहीं करता, अगर आप पहले मुझे मिल गए होते तो शायद मैं ऐसा नहीं करता। ये वही शर्मिंदगी है कि आदमी मशवरा किए बगैर कोई काम कर लेता है और फिर उसके बाद नतीजा खराब निकलता है तो आदमी शर्मिंदा होता है। बहरहाल ये कुछ बुनियादी मोटी मोटी बातें थी मशवरे के हवाले से। तो इमाम बुखारी ने बाब मुकर्रर किया, बाबुल मशवरा। इस बाब में इमाम बुखारी ने कोई मरफू रिवायत नहीं जिक्र की, कोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल वगैरह नकल नहीं किया। इस बाब में इमाम बुखारी ने एक सहाबी का कौल नकल किया है और दूसरा एक ताबिई का कौल नकल किया। दोनों की दोनों सही सनद के साथ आए। पहला असर हजरत इबन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कि उन्होंने कुरान की आयत वशाविरहुम फिल अम्र पढ़ी,
तो पढ़ा वशाविरहुम फी बादिल अमर, फी बादिल अमर, फिल अमर की जगह फी बादिल अमर, लफ्ज़ बाद का इजाफा करके पढ़ा। एक मसला है, कभी इंशाल्लाह उस पर तफसील से बात होगी, आज वो वक्त नहीं है, कि किराआत हैं अरबी जबान में, कुरान जो हम पढ़ते हैं ना, ये हम जो पढ़ते हैं हफ्सन आसिम एक रिवायत है उसके मुताबिक हम पढ़ते हैं। कुरान की किराआत का एक मुस्तकिल बाब है, कभी हम पढ़ेंगे तो वहां बताएंगे। तो बाज़ अहले इल्म ने कहा कि हजरत इब्ने अब्बास की किराआत में यह है कि वो वशाविरहुम फिल अमर के बजाय वशाविरहुम फी बादिल अमर पढ़ा करते थे, कि अल्लाह के नबी से उन्होंने ऐसा ही सुना। ज्यादा सही बात यह है कि यह हजरत इब्ने अब्बास से नहीं, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद से यह किराआत है कि वशाविरहुम फी बादिल अमर पढ़ते थे। इब्ने अब्बास अलबत्ता आयत की तफसीर के तौर पे ये जुमला कहते थे। इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात लिखी, हाफिज इब्ने हजर ने लिखा है कि ये जो है हजरत इब्ने अब्बास बतौर तफसीर के पढ़ते थे कि वशाविरहुम फी बादिल अम्र, के बाज मामलात में फैस मशवरा किया कीजिए। इससे एक मसला मुस्तंबत ये करके बताया गया, पहले तो यह कि मशवरा करना चाहिए, कुरान की आयत का हुक्म है, और दूसरा मसला यह बताया गया, दूसरा मसला यह बताया गया कि मशवरा भी अल्लाह के नबी को हुक्म हुआ कि बाज मामलात में आप मशवरा कीजिए। यह बादिल अम्र क्यों कहा गया, तो बाज मुशारिहीन ने लिखा है कि इसलिए कि कई फैसले अल्लाह के नबी वही की बुनियाद पर कर लेते, वहां किसी मशवरे की जरूरत नहीं थी। जब अल्लाह की तरफ से फैसला आ जाए तो उसमें मशवरा क्या करना, अल्लाह का हुक्म आ जाए तो उसमें मशवरा क्या करना। जहां अल्लाह का हुक्म नहीं आता, अल्लाह के नबी पर फैसला छोड़ा गया कि आप फैसला लें, वहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा किया करते थे। यहां से बाज़ अहले इल्म ने एक मसला बताया कि जिम्मेदार के लिए यह भी जरूरी नहीं कि हर छोटी बड़ी बात पे मशवरा लेकर ही फैसला करे। हां, अगर आपकी पॉलिसी आपने बनाई है कि भाई हम आपको जिम्मेदार तो बनाएं लेकिन मशवरे ही से काम करना है, फिर आपने अपने आप को पाबंद कर लिया। जैसे मुसलमानों का कोई हुक्मरान मुंतखब हो गया, आप उसे पाबंद नहीं कर सकते कि हर चीज मेरे हमारे मशवरे के बाद ही होनी चाहिए। लेकिन अगर आपने कमेटी बनाई, जमात बनाई, जमीयत बनाई और आपने तय किया मशवरे के बगैर कोई फैसला नहीं लेना, या बड़ा मसला, बस औकात एक चीज होती है, कंपनियों में भी ये चलता है ये सब कुछ। मिसाल के तौर पर हर आदमी को बताई जाती है कि आपकी ये लिमिट है, इस लिमिट में आप अपने फैसले ले सकते हैं, इससे बड़ा कोई मसला हो तो फिर आपको एक मरतबा मुझसे पूछ लेना चाहिए। यह हर इदारे में होता है, हर जगह। तो अगर आप ऐसे किसी जाबिते के तहत चल रहे हैं तो जाबिते के मुताबिक मुमकिन है हर मसले में आपको मशवरा करना पड़े। लेकिन अगर ऐसा कोई जाबिता नहीं है तो जिम्मेदार को आजादी है कि वो जिस मसले में चाहे मशवरा करें, जिस मसले में चाहे अपनी सवाबदीद के मुताबिक उम्मत की भलाई के लिए जो बेहतर हो सकता है वो फैसला ले सकता है। तो वशाविर हूं फी बादिल अम्र, इस आयत में कहा गया कि आप लोगों से यानी सहाबा से मशवरा कीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया। तो हजरत इब्ने अब्बास ने इस आयत को इस तरह पढ़ा है। बाप की दूसरी जो रिवायत है वह हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, यह भी सही सनद से आया, कहते हैं वल्लाहि मस्तशार कौम कत्तु इल्ला हुदु लिअफ़ज़ल मा बिहज़रतिहिम। अल्लाह की कसम, लोगों लोग जब भी कभी मशवरा करते हैं अल्लाह ताला के फजलो करम से मजलिस में सबसे बेहतर जो मशवरा हो सकता है वो मशवरा निकल कर बाहर आता है। अल्लाह उनकी रहनुमाई मजलिस में मौजूद सबसे बेहतर जो बात है उसकी तरफ अल्लाह उनकी रहनुमाई कर देता है। कई मरतबा आप जानते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जलीलुल कद्र सहाबा थे, अबू बकर थे, उमर थे, उस्मान थे। जंगे खंदक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से किस सबसे मशवरा किया, फैसला मशवरा दिया हजरत सलमान फारसी ने। लेकिन सलमान फारसी का जो मशवरा था, खंदक खोदने का मशवरा सलमान फारसी ने दिया, उनके मशवरे को अल्लाह के नबी ने लिया। हालांकि सलमान फारसी अबू बकर और उमर से ज्यादा अफजल नहीं है, लेकिन उनका मशवरा माकूल था तो वो अल्लाह के नबी ने कबूल किया। इसलिए कि मजलिस में सबसे बेहतर जो राय है वो खुद ब खुद निकल कर बाहर आती है। सुम्म तला व अम्रुहुम शूरा बैनहुम, फिर उसके बाद हजरत हसन बसरी ने अपनी बात की ताईद में कुरान की यह आयत नकल की कि अल्लाह ने फरमाया कि मोमिनों का यह मामला है कि वह अम्रुहुम शूरा बैनहुम, इनके मामलात आपसी मशवरे से तय होते हैं, इनके मामलात आपसी मशवरे से तय होते हैं। यह अल्लाह ताला ने मोमिनों की सिफत बताई है। यह एक बाब हुआ बाबुल मशवरा, और इसी से जुड़ा हुआ एक और बाब है, वह पढ़कर मैं तर्जमा कर लेता हूं।
قال البخاري رحمه الله باب اسم من اشار على اخيه بغير رشد, اس آدمی کے گناہ کا بیان جو آدمی اپنے بھائی کو غلط مشورہ دے, جو کوئی اپنے بھائی کو غلط مشورہ دے تو اس کا گناہ کیا ہوگا. اب غلط کیسے ہوتا ہے, کئی مرتبہ آپ جو ہے اس کی دنیا کو سوچ کر مشورہ دیتے ہیں حالانکہ اس کے دین کا نقصان ہو رہا ہے, اور کئی مرتبہ آپ جو ہے اس آدمی کا کوئی خاص لحاظ کر کے اس کی پسند ناپسند دیکھ کر مشورہ دیتے ہیں حالانکہ اس کا نقصان ہو رہا ہے. آپ کی ذمہ داری کہ خیر خواہی کی بنیاد پہ مشورہ یوں دے کہ دین کے اعتبار سے, دنیا کے اعتبار سے اس کا جو فرض بنتا ہے, اس کا جو حق بنتا ہے وہی آپ مشورہ دے سکتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ اور نہیں. اگر آپ نے غلط مشورہ دیا تو اس کا گناہ کیا ہوگا. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث روایت کی ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. فرماتے ہیں, فرمایا کہ من تقول علی ما لم اقل فلیتبوأ مقعدہ من النار, جو آدمی مجھ پر ایسی بات گھڑ لے جو میں نے کہی نہیں ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. پہلی بات کہ جھوٹی بات اللہ کے نبی کی طرف منسوب کرنا, جھوٹی حدیثیں اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر کے بیان کرنا, ایسا کرنے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَمَنْ اسْتَشَارَهُ أَخُوهُ الْمُسْلِمْ فَأَشَارَ عَلَيْهِ بِغَيْرِ رُشْدٍ فَقَدْ خَانَهُ, اور جس آدمی سے اس کا مسلمان بھائی مشورہ طلب کرے اور وہ آدمی اسے بغیر رشد یعنی غلط مشورہ دے دے, فَقَدْ خَانَهُ, تو اس نے اپنے بھائی کے ساتھ خیانت کی. وَمَنْ أَفْتَى فُتِيَ بِغَيْرِ ثَبَتٍ فَإِثْمُهُ عَلَى مَنْ أَفْتَى, اسی طرح اگر کسی آدمی نے فتویٰ دیا, کسی دینی مسئلے میں فتویٰ دیا بغیر تحقیق کے, عمل کرنے والا عمل کر لے گا لیکن گناہ جو ہے فتویٰ دینے والے کے سر پر آئے گا. تین باتیں اللہ کے نبی نے کہی, تینوں اپنی اپنی جگہ پہ بنیاد ہیں بڑی. پہلی بات تو یہ کہ جھوٹی بات اللہ کے نبی کی طرف منسوب کرنا گناہ کبیرہ ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. دوسری بات یہ کہ جو آدمی کسی کو غلط مشورہ دے دے یا خیر خواہی کی بنیاد پہ مشورہ نہ دے تو پھر ایسا مشورہ دینے والا آدمی حقیقت میں خیانت کر رہا ہے. اور اس میں ایک بات بڑی اہم ہے, آپ سے کسی مسئلے میں کوئی آدمی مشورہ کرتا ہے, آپ اس کی نظر میں آپ اس میدان کے ماہر ہیں. جیسے کبھی کبھار لوگ ہم سے فون کر کے پوچھتے ہیں, ہم سے پوچھتے ہیں دینی مسئلہ تو پوچھتے ہیں, ہم دینی مسئلہ بتا دیتے ہیں تو لوگ ساتھ میں دنیاوی مسئلہ بھی پوچھ لیتے ہیں. اب مثال کے طور پر اسٹاک مارکیٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا شرعی حکم کیا ہے, اب جو شرعی مسئلہ ہے ہم وہ بتا دیتے ہیں تو اس کے بعد ہم سے اگلا مسئلہ پوچھتے ہیں کہ کون سی کمپنی کے شیئر زیادہ اچھے ہیں. یہ ہم تھوڑی مولوی تھوڑی بتائیں گے, کمپنی کے شیئرز کا مسئلہ مولوی کو نہیں معلوم نہ ہوگا. یہ ہماری عجیب یہ ہے کہ ڈاکٹر سے انجینئر سے دین کا مسئلہ پوچھتے ہیں اور مولوی سے آ کے اسٹاک مارکیٹ اسٹاک ایکسچینج کی تفصیلات پوچھتے ہیں, غلط ہے. تو یہاں یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ کبھی کوئی آدمی آپ سے مشورہ پوچھ رہا ہے ایسے مسئلے میں جو آپ کا میدان نہیں ہے یا آپ اس کے بارے میں جانکاری نہیں رکھتے, سادگی سے کہتے بھائی یہ میرا میدان, میں نہیں کہہ سکتا اس مسئلے میں, میں آپ کو اس مسئلے میں مشورہ نہیں دے سکتا. کئی مرتبہ لوگ جو ہے پوچھتے ہیں طبیعت کی خرابی بتا کر, رقیہ کے بارے میں پوچھتے ہیں, علامات سن کر اندازہ لگتا ہے کہ شاید یہ جو ہے دوسری بیماری نفسیاتی بیماری ہو سکتی, ہم ان کو بتاتے ہیں کہ کسی اچھے ڈاکٹر سے بات کیجئے تو کہتے ہیں آپ ہی بتائیے کس ڈاکٹر کے پاس جائیں. نہیں, ہم بتا نہیں سکتے, ہم کیسے بتائیں گے کہ کون سا ڈاکٹر اچھا ہے. ہم زیادہ سے زیادہ ہماری جو معلومات ہیں وہ بتا سکتے ہیں, لیکن وہ اس یقین کے ساتھ پوچھتے ہیں کہ جیسے شریعت میں یہ صحیح مسئلہ بتا سکتے ہیں ویسے ہی ڈاکٹر کے مسئلے میں صحیح ڈاکٹر کی طرف رہنمائی کر سکتے ہیں. نہیں, ضروری نہیں, ہمیں جتنا معلوم ہے اتنا ہی نہ بتا پائیں گے. تو اگر کبھی آپ سے کوئی آدمی ایسے مسئلے میں مشورہ پوچھتا ہے جو آپ کا میدان نہیں, آپ کو مشورہ نہیں دینا چاہیے, اس لیے کہ یہ خیانت ہے. اس بغیر رشد کے یعنی کامل جانکاری کے بغیر آپ مشورہ دینے پہ آتے ہیں, حقیقت میں آپ اپنے بھائی کے ساتھ خیانت کر رہے ہیں. اور تیسری بات جو اس باب میں بتائی گئی وہ یہ کہ بغیر تحقیق کے آپ اپنے طور پہ فتویٰ دے دیں. کچھ لوگ کہتے ہیں بھائی مجھے جتنا معلوم ہے میں اتنا بتا رہا ہوں, نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ جس مسئلے میں آپ کو پوری جانکاری نہیں اس میں جانکار کی طرف بھیجنا, یہ کیوں بھول جاتے ہیں آپ؟ آپ یہ کیوں کہتے ہیں مجھے جتنا معلوم ہے اس کی روشنی میں میں فتویٰ دے رہا ہوں؟ نہیں, آپ کو بتایا گیا پوری جانکاری ہے تب فتویٰ دو,
पूरी जानकारी नहीं तो जानकार की तरफ रहनुमाई करो। आप रहनुमाई ना करके ये कहें मुझे जितना मालूम है उसकी रोशनी में मैं फतवा दे रहा हूं, गलत कर रहे हैं। अल्लाह के नबी ने कहा अगर वो फतवा गलत हुआ, करने वाला तो अमल करेगा, अल्लाह के पास उसकी पकड़ नहीं होगी जब तक उसे मालूम ना हो कि फतवा गलत था। फतवा गलत था जब तक उसे मालूम ना हो तब तक। हां अगर उसे भी मालूम है कि यह फतवा गलत है तो फिर उसकी भी पकड़ होगी, लेकिन अगर गलत फतवा दिया आदमी अमल कर ले गया तो मुफ्ती जो होगा गलत फतवा देने वाला उसका गुना अपने सर ढो लेगा, अपने सर पे उठा लेगा। बहरहाल ये दूसरा बाब था जिसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने गलती से गलत मशवरा देने वालों के गुनाह का तज़किरा किया। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को ये जो आदाब हम लोग सीख रहे हैं इन आदाब की रोशनी में अपनी अमली जिंदगी को सुधारने संवारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।